क्या हो रहा है? बुलबुल बुलबुल हो रहा है। और इधर कहाँ है फोन? ये फोन है क्या? किसका है? हाँ हाँ, फेवरेट। तो गुड मॉर्निंग गाइस एंड वेलकम बैक टू ब्रांड न्यू ब्लॉग। आज का ब्लॉग स्टार्ट हो रहा है सुबह के 10 बजे से, क्योंकि ये जो फ़ोन है ना, ये मेरा दूसरा फ़ोन है। पहला फ़ोन मैंने फैक्ट्री सेट मार दिया, तो अभी वो काम पे लगा हुआ है, सबके डाउनलोड हो रहे इसमें। तो अभी इसी के फिलहाल काम चलाते हैं। चलो गाइस, उत्कर्ष गया स्कूल, टाटा बाय बाय कर दिया उसको, अब जा रहे हैं घर। तो गाइस अब कपड़े धोने का टाइम आ गया है। मशीन लगा दी है, प्लग लगा दिया है और कपड़े डाल दिए। मस्त कपड़े धुल रहे हैं, अभी बहुत सारे कपड़े सब धुलते हैं फटाफट, क्योंकि धूप निकली आज, तो मस्त कपड़े धुल के सुखाएंगे। तो दोस्तों चिंकी मिंकी को ना अभी ठंडे पानी गर्म पानी की वजह से हो गई है सर्दी। तो अभी मौसी ने ये लेके आया, क्या बोलते हैं वैसे इसको, एमलाइज़र। तो इससे अभी इनको वो लगाते हैं और सर्दी खांसी से ठीक हो जाती है। मस्त भाप रहती है इसमें गर्मा गर्म। ये देखो, ये ऐसा ऑन हो गए, ये देखो भाप आ रही है। और इनको बहुत मज़ा आती है इसमें, कब भी हट जाता है इससे बढ़िया। क्या हो रहा है? बुलबुल बुलबुल हो रहा है। कैसा लग रहा है? क्या हो रहा है चिंकी, क्या हो रहा है? नो, देखो इसने गैस बंद कर दी। लगा वापस, आ ऑन क्यों नहीं हो रहा ये चिंकी आई और बंद कर दी, चिंकी ने किया है। चिंकी गाइस इतनी बदमाश हो गई है, देख लो। मेरी बारी है। अब ये इसको अपनी बारी चाहिए गाइस, इसलिए उसने बंद कर दिया था। तो अब अभी चिंकी की बारी चल रही है, उसके बाद चिंकी की बारी आएगी। क्या बने? अच्छा लग रहा है, मजा आ रही है। उल्टा तो नहीं लगा दियो। नहीं सही। क्या ये? बूटा कोट। अच्छा, बस ये डलता है उसमें, ये वेपर निकल रहा है ना जो सॉल्यूशन। ओए लगा लगा लगा, लेट लगा लो ऐसे। अच्छा हाँ, ऐसे नहीं, अच्छा हाँ, गुड। और इधर राइम चल रही है, केक इनका फेवरेट है, केक देखना। तो गाइस इनको दे देते हैं अभी, ये है ट्रीटमेंट, इनका ट्रीटमेंट हो जाएगा, उसके बाद ये इनकी तबीयत ठीक हो जाएगी। अभी सर्दी खांसी की वजह से ना बहुत चिड़चिड़ी भी हो जाते हैं और रोते रहते हैं बहुत। ओए मुँह पे अच्छी तरह निकालना नहीं। हाँ चल, नाश्ता आ गया। नाश्ते में है आज अप्पे और ये रही चटनी नारियल की। तो अभी मस्त नाश्ता खा रहे हैं, सब खा रहे हैं बैठ के मस्त। आ जाओ मिंकी, में नाश्ता कर लो, नाश्ता कर लो। देखो गाइस क्या हो रहा है यहाँ पे, मस्ती हो रही। कहाँ जाना है? इसको झूला झूलना है और ये बॉल खेल रही है। चलो झूला झुला दो। ठीक है, ठीक है, बस और तेज, बस। गाइस चाय वाय हो गई है और मौसा जी भी आ गए हैं। अब जब निकल रहे हैं, उसका सर भी आ गए थे स्कूल से, अभी फ़ोन चला रहे हैं, अभी तक वर्क कंप्लीट कर रहे थे। और ये उठ गए हैं, अभी एक सो रहे हैं। कहाँ है ढूंढो, पापा कहाँ है? पापा ओवन में रहेंगे क्या? आवाज कहाँ से आ रही है? ऊपर से? फिर से सुनो, कहाँ से आवाज आई?
कहाँ से आ रही है आवाज? जल्दी देखो, जल्दी देखो। ऊपर से आ रही है, नीचे से आ रही है। चलो चलो चलो। आ गई पप्पा। मिल गए। रेडी हो गए हैं, पीछे देख सकते हो गाड़ी खड़ी है ना। अभी जा रहे हैं डीमार्ट, वहाँ से कुछ सामान लेना है। मैं भी निकल रहा हूँ घर, तो सोचा कुछ ज़रूरी सामान ले लेता हूँ जहाँ मिलते हैं। नरपतपुर में अवेलेबल नहीं है, तो फटाफट सामान लेंगे डीमार्ट से और कहीं मिल जाएंगे, देखते हैं। तो अभी चलो पहले डीमार्ट चलते हैं। सब रेडी हो गए हैं, दिखा देता हूँ। ठीक है, ये रही चिंका, ये रहा उत्कर्ष, वो रही मिंकी सेट करती हुई गाड़ी का। वेरी गुड, कीप इट अप। और मौसी आ रही है। तो दोस्तों अभी रुक गए हम लोग खाने गुपचुप। ये देखो खा रही है मिंकी। बस क्या खा रहे हो? गुपचुप खा रहे हैं और सब लोग चाट वाट खा रहे हैं। चाट चल रहा है, चाट गुपचुप। हाँ ठीक। और वो अंदर खा रही है, ये रही मिंकी। तो ये पहुंच गए हम लोग डीमार्ट। तो गाइस अभी इधर शॉपिंग हो रही है, स्टार्ट हुई है अभी तो बस। चलो अभी कर। किसका है? हाँ हाँ फेवरेट। क्या शॉपिंग कर रहे हो? पापा पास कहाँ? लाइट है। आप क्या कर रहे हो मिंकी? शॉपिंग हो गई? शॉपिंग नहीं हुई? कब करोगे शॉपिंग? जल्दी करो। तो डीमार्ट से आ गए हैं। इधर चलो, इधर से आओ, इधर आओ, इधर चलो मामा पास। और अब घर जा रहे हैं। कहाँ है फोन? ये फोन है क्या? तो गाइस फाइनली घर पहुंच चुके हैं और अभी सब चल गए अंदर। तो मैं गाड़ी पार्क कर देता हूँ, फिर अंदर चलते हैं। घर पे आ चुके हैं, मस्ती चालू हो चुकी है। देखो खाना वाना भी हो चुका है सब। और ये देखो मस्ती चालू हो गई इनकी। नाइट ड्रेस पहन ली गई है, गुड नाइट ड्रेस। गुड नाइट। और नींद, आपको नींद नहीं आ रही क्या? क्यों नींद क्यों नहीं आ रही? मम्मम चाहिए जो भैया के पास है। ओए नो, मानना नहीं। ये गाइस फट से मार देती है। ये बहुत खतरनाक है, फट से कभी मार देती है इसको। और फिर जब इसका मूड खराब होता है ये भी मार देती है फट से इसको। सो दोनों ही खतरनाक है अपने अपने टाइम पे। ये क्या कर रहे हो? नो मम्मम, वेस्ट नहीं करना मम्मा। नो, खेल नहीं करना, ठीक है? इसका नहीं करते। देखो इसको। नो। हाँ देखो। चलो आज अभी गुड नाइट करते हैं। हाची को घुमाने चलते हैं। अभी हाची का टाइम हो गया, हाची घुमाने। हाची को घुमाने कौन चलेगा? देखो आज प्यार देखो। थोड़ी देर पहले मारे मुरी चल रही थी, अब देखो प्यार आ रहा है दोनों को एक दूसरे पे। हाँ चलो हाची को हमारे लिए चलते हैं, वो इंतजार कर रहा होगा। चलो हाची घूमने चलो जल्दी से, चलो। तो यहीं एंड करते हैं।
सबने खाना पीना कर लिया, सब आराम करने चले गए। और होप सो आप सबको आज की वीडियो पसंद आई होगी। ठीक है, पसंद आई होगी ना तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर आप नए हो चैनल पर, क्योंकि आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहेगी, मस्त फनी वीडियोस आपको हमेशा मिलती रहेगी फैमिली ब्लॉग्स की तरह। और हाँ, बेल आइकन दबा दो, नोटिफिकेशन आ जाएगी, तुरंत देख लेना, टाइम वेस्ट नहीं होगा। ठीक है, चलो तो अपना ध्यान रखो, अपना ध्यान रखो। और हाँ, दोस्तों के साथ शेयर करना, फैमिली के साथ शेयर कर दो। ठीक है, क्योंकि उनको तो एंटरटेनमेंट की जरूरत पड़ती है यार। ठीक है, समझ रहे ना, तो फटाफट कर दो। और हाँ, थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय, गुड नाइट, टेक केयर गाइस।